हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल गायत्री ऑफिशियल में। आपका सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल एएसआई स्टेनो। देखिए, इस वीडियो में हम बात करेंगे स्किल टेस्ट की। सीआरपीएफ हो या बीएसएफ हो, हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल बहुत सारे कैंडिडेट्स अप्लाई करते हैं। बहुत अच्छी तैयारी होती है, रिटन में बहुत अच्छा स्कोर होता है, लेकिन परेशानी कहाँ आती है? टाइपिंग टेस्ट जो स्किल टेस्ट है उसमें परेशानी आ जाती है। और पहले भी हमने वीडियो में बताया था कि यदि आप देखिए इस भर्ती में आप भर्ती होना चाहते हैं, वर्दी पहनना चाहते हैं, तो आप टाइपिंग या जो स्किल, क्योंकि ये काम क्या है कि स्किल वर्कर है और उसमें आपका जो स्किल है उसकी आपको मास्टरी होनी चाहिए। अब सीआरपीएफ में टाइपिंग टेस्ट कैसे होगा उसकी इस वीडियो में बात करेंगे, और डिस्क्वालीफाई क्यों होते हैं कैंडिडेट्स वो भी बात करेंगे। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें यदि आप सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल आप अप्लाई कर रहे हैं। तो देखिए, स्टेनो को तो हम छोड़ देते हैं क्योंकि स्टेनो जो है उसकी वैकेंसी भी कम है, और स्टेनो में स्टेनोग्राफी आपको आना चाहिए। शॉर्ट हैंड यदि आपको आता है तो आप वहां पर आवेदन करें। लेकिन हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल में क्या होता है, बहुत सारे कैंडिडेट्स की चलो टाइपिंग तो हम सीख लेंगे, और टाइपिंग होता भी है, वाकई बड़ा अच्छा टाइपिंग होता है, लेकिन किस वजह से डिस्क्वालीफाई हो जाते हैं वो आपको बताते हैं। सीआरपीएफ मिनिस्ट्रियल स्टाफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल स्किल टेस्ट टाइपिंग टेस्ट। अब पहली बात तो देखिए, आपको बता दें कि टाइपिंग टेस्ट जो है वो कंप्यूटर पर होगा आपका, और उसमें कीबोर्ड जो है वो कई बार अलाउ कर देते हैं, कई बार नहीं भी करते। नोटिफिकेशन में कीबोर्ड के लिए कुछ नहीं लिखा हुआ है। अब दूसरी बात यह है कि आपको हिंदी में करना है या इंग्लिश में करना है या दोनों में करना है, तो आप कोई एक आप ऑप्ट कर सकते हैं। दोनों करने की आपको जरूरत नहीं है, दोनों में से कोई एक आपको क्वालिफाई करना होगा। आप हिंदी में कर रहे हैं बहुत अच्छी बात है, आप इंग्लिश में कर रहे हैं बहुत अच्छा है, लेकिन आप यदि न्यू कैंडिडेट हैं, फ्रेश हैं आप इसमें, तो आप टाइपिंग इंग्लिश में प्रैक्टिस करेंगे, वो ज्यादा अच्छा रहेगा कि वो सीखने में ज्यादा आसानी है। तो ये बात हो गई यहां पर कि हिंदी या इंग्लिश। अब दूसरा, इंग्लिश में करेंगे तो 35 वर्ड्स पर मिनट, एक मिनट में आपको 35, 10 मिनट का आपको समय मिलेगा टेस्ट के लिए, और 350 आपको कम से कम लिखना, और वो भी एक्यूरेसी भी होनी चाहिए वहां पे। हिंदी में आपको करेंगे तो आपको 10 मिनट का जो समय मिलेगा उसमें आपको 300 वर्ड आपको लिखना है। अब वर्ड कैसे काउंट होगा वो भी आपको बताएंगे। 5 kdph क्या है वो भी आपको बताएंगे। अब देखिए, ये जो है इसमें कॉरेस्पॉन्डिंग टू 10,000 की डिप्रेशन पर आवर kdph, ये सबसे बड़ी बात ये है इसमें। इंग्लिश में 10,000 kdph होना चाहिए की डिप्रेशन पर आवर, और हिंदी में 9,000 kdph होना चाहिए विथ एवरेज ऑफ, ये देखिए सबसे बड़ी चीज समझने वाली ये है कि 5 की डिप्रेशन फॉर ईच वर्ड ऑन कंप्यूटर। 5 की डिप्रेशन, अभी देखिए एक सेंटेंस हम लिखते हैं और उसमें आपको समझाने की कोशिश करेंगे। जैसे ये एक सेंटेंस आपने लिखा, इसमें कितना की का इस्तेमाल हुआ? 5 की का इस्तेमाल। कितनी बार आपको प्रेस करना पड़ा? कि 5 बार, वही डिप्रेशन। तो ये तो एक वर्ड आपका हो गया, लेकिन ये एक वर्ड नहीं हुआ। अब जो आप काउंट कर रहे हैं, आप इसमें कितना काउंट कर रहे हैं कि 4, 5, 6, 7, 8, आप इसमें 8 काउंट कर रहे हैं, लेकिन 8 में आपके लेटर्स 8, 5, 40, 400 लेटर्स आपके होंगे। 8, 5 सॉरी 8 वर्ड आप लिख रहे हैं, तो एक वर्ड 5 जो की जो है उसको प्रेस करने से एक वर्ड आपका बनेगा, वही 5 की डिप्रेशन फॉर ईच वर्ड ऑन कंप्यूटर। कि 5 की आप प्रेस करके एक वर्ड बनाए तब वो एक वर्ड काउंट होगा। अब आप ऑन द लिखते हैं, ऑन द, द बुक ऑन द टेबल, तो द बुक ऑन द टेबल, यहां पर देखिए ये स्किल इसमें कितना हो गया? 5 हो गया, तो ये आपका एक वर्ड हो गया, लेकिन इसमें तो 4 ही हुआ है, ये एक वर्ड नहीं हुआ। इसमें भी 4 ही हुआ है, ये एक वर्ड नहीं हुआ। इसमें भी 2 ही हुआ है, ये एक वर्ड नहीं हुआ। इसमें भी 4 ही हुआ है, ये एक वर्ड नहीं हुआ। इसमें भी 4 ही हुआ है, इसमें 2 हुआ है, और इसमें 9 हुआ है। अब टोटल आप अपनी तरफ से आप काउंट कर रहे हैं, आपने कितने वर्ड काउंट कर दिए? आप ये कहते हैं कि मैंने तो ये 8 वर्ड लिख दिए, लेकिन जो वहां पर 8 वर्ड में 8, 5, 40, लेकिन यहां पर 5 और 4 9 और 4 13 14 15,
15 और 4 19, 19 23 24 25, 25 और 9 कितना हुआ? 34। आपका की कितनी बार प्रेस हुआ? 34 बार ही प्रेस हुआ। तो ये इसमें सबसे बड़ी ध्यान रखने वाली बात है। क्या होता है, देखिए जब स्टेट में कई बार एग्जाम होते हैं, उसमें जो एक ऑन को एक वर्ड मान लिया, लेकिन ये तो ऑन को एक वर्ड नहीं मानेंगे। ऑन द टेबल आप लिखते हैं ऑन द, ये आपके हिसाब से कितने वर्ड हुए? 3 हुए, लेकिन ये ऑन द जो है वो 5 की डिप्रेशन से ये एक, ये और टेबल में भी 5 है, एक ये कितने वर्ड काउंट हुए? 2 वर्ड काउंट हुए। अब इसके अलावा देखिए यहां पर कि एरर कितना। फॉन्ट, हिंदी के जो हमारे कैंडिडेट्स हैं उन्होंने जानना चाहा कि फॉन्ट तो हिंदी में मंगल फॉन्ट का इस्तेमाल होगा, उस पर आपको प्रैक्टिस करनी है। इसके अलावा हमारे साथियों ने जानना चाहा कि एरर की कितनी गलतियां माफी हैं और किस, सबसे पहले तो एरर होती किस प्रकार की है। तो एरर किस प्रकार की होती हैं, देखिए जो पैरा जो है नोटिफिकेशन का 1334 जो है उसमें आप देख सकते हैं कि ईच एरर, जो एरर किस तरह के एरर है। एक तो आपने स्पेलिंग मिस्टेक कर दिया, ओमिशन ऑफ वर्ड, पूरा वर्ड ही आपने छोड़ दिया, या पंक्चुएशन मार्क जो है वो छोड़ दिया, रिपीट कर दिया, वर्ड को रिपीट कर दिया, तो वो आपका गलती हो जाए। वर्ड डिफरिंग फ्रॉम द टेक्स्ट, अब देखिए जो फॉल्ट होता है वो भी आपको बता देते हैं। वहां पर कई जगह है द को इस तरीके से लिखा रहता है। अब आपकी लिखने की आदत क्या है? आपका दिमाग में बैठा हुआ है द, उन्होंने ये लिख के दे दिया, आपने ये लिखा, आपने अपनी तरफ से सही लिखा है, लेकिन जो उन्होंने लिख कर दिया है वो आपको लिखना है वर्ड्स डिफरिंग फ्रॉम द टेक्स्ट। स्पेलिंग गलत लिख के दे दिया जाएगा आपको, दिल्ली जैसा स्पेलिंग गलत लिखा हुआ आ गया, आप सही कर देंगे, सही नहीं करना। जो उन्होंने लिख कर दिया है आपको, एक्चुअल जो टेक्स्ट पेपर दिया है आपको, वही आपको लिखना है। एक्चुअल पैसेज जो है उससे डिफरेंट आपने लिख दिया, वर्ड नॉट इन द पैसेज, अब पैसेज में है ही नहीं। कैसी गलतियां होती हैं? ई एन दी वाली गलतियां ज्यादा होती हैं, पैसेज में नहीं, पैसेज में छोड़ दिया उन्होंने और आपने उसको यूज कर लिया, तो वो गलती हो गई। मिक्सिंग ऑफ वर्ड्स, आपने वर्ड को मिक्सिंग कर दिया, ऑन द को ऑन द कर दिया, वो गलती हो। स्पेस नहीं लगाया, वो गलती होती है, मिक्सिंग। अब इस तरह की जो है आपकी गलतियां होती हैं, विल बी काउंटेड एज मिस्टेक्स। ये गलतियां, कितनी गलतियां माफ है उसकी बात करेंगे। अलाउड मिस्टेक कितनी है? देखिए 5% ऑफ द वर्ड्स इन द पैसेज, एक्चुअली आप कितना टाइप करते हैं। देखिए जब ये टाइपराइटर पर होता था उस समय क्या करते थे कि बहुत सारे कैंडिडेट्स जिनका अच्छा टाइपिंग होता था, वो पैराग्राफ जो आपको मिलता था उसको आगे लिखना शुरू कर देते थे। लेकिन अब तो सब कुछ कंप्यूटर पे होता है, कंप्यूटर ही आपका रिजल्ट चेक कर देगा। आपको टाइप मास्टर पे जनरली होता है, आपको पेज नहीं मिलता, आपका स्क्रीन पर ही मैटर जो है वो आता है और उसको ही आपको टाइप करना होता है। अब 10 मिनट में आपने कितना किया, कितनी गलतियां की, वो सब कुछ सॉफ्टवेयर तैयार करता है। 5% जो आप एक्चुअल पैराग्राफ आप लिख रहे हैं, एक्चुअल आप टाइप कर रहे हैं, उसकी 5% आपकी गलतियां अलाउड है। अब आपको लिखना कितना है? आपको लिखना है 350। आपने 350 ही लिखा, या हम ये कहें कि आपने 350 से कम यदि आपके रहेंगे तो आपकी। अब इसमें देखिए, फॉर ईच मिस्टेक बियॉन्ड 5% ऑफ द परमिसेबल लिमिट 10 वर्ड्स विल बी डिडक्टेड। ये सबसे बड़ी बात यह है, इसकी वजह से बहुत सारे कैंडिडेट्स में डिस्क्वालीफाई होते हैं। और टाइपिंग में जो पास होने का जो रेशियो होता है कि 300 कैंडिडेट्स को बुलाया और 300 में से मुश्किल से 3 क्वालिफाई हुए, ऐसा हमने पुरानी भर्तियों में देखा है। वो उसकी वजह ये होती है। और अब तो देखिए पिछले 7 सालों में कंप्यूटर जो है वो बहुत ज्यादा पहुंच में आ गया है हमारे स्टूडेंट्स के। तो अब हो सकता है कि टाइपिंग क्वालिफाई करने वाले कैंडिडेट्स की तादाद ज्यादा होगी, प्रैक्टिस भी ज्यादा होगी। लेकिन जब पहली बार ये कंप्यूटर शुरू किया था 2010 की भर्ती में, तब ऐसा ही हुआ। उससे पहले टाइपराइटर अपना लेके जाना होता था। अब इसको हम समझते हैं, देखिए कि आप 10 वर्ड विल बी डिडक्टेड, कि 10 वर्ड्स विल बी डिडक्टेड फ्रॉम द टोटल वर्ड्स टाइप्ड बाय द कैंडिडेट
फॉर असेसिंग एक्चुअल टाइपिंग स्पीड। अब एक्चुअल टाइपिंग स्पीड आपकी कैसे होगी उसको देखिए यहां हम, कि आपने सपोज कीजिए कि आपने 400 वर्ड्स आपने लिख दिया, बहुत अच्छा आपने लिखा है, कि 400 वर्ड्स आपने लिख दिया। अब 400 आपने लिखा, 400 का 5%, 20 वर्ड जो है, 400 का 5% कितना हो गया, 20 आपने गलतियां की, 20 गलतियों तक आपकी 20 कम हो जाएंगे। आपकी एक्यूरेसी क्या है वहां पर, आपकी एक्यूरेसी जो है पूरी 380 आपके काउंट हो गए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप क्वालिफाई हैं। लेकिन यहां पर देखिए 400 जो है उसमें से यदि आपने 20 तो आपके माफ हैं, उसके बाद यदि आपने 10 और गलत कर दिए, मिसस्पेल कर दिया, 10 मिस्टेक यदि आपने और कर दी, तो इनके कितने वर्ड आपके जो टोटल 400 आपके लिखे हुए हैं उसमें से गुना 5 कितने कट हो जाएंगे, 50 कट हो जाएंगे। 50 नहीं कट होंगे, कितना हो जाएगा, 10 वर्ड्स, 5 कर दिया मैंने, 10 को 10 से ही गुना कर दो आप, 100 इसमें से आपके कम हो जाएंगे। तो आपके वर्ड्स कितने हो गए, 300 हो गए आपके वर्ड्स। तो ये सबसे बड़ी परेशानी इस भर्ती में होती है। टाइपिंग की प्रैक्टिस आपकी ऐसी होनी चाहिए। देखिए 5 की डिप्रेशन का ध्यान रखना है। दूसरी बात, प्रैक्टिस जो है वो अभी से, कि ये नहीं कि मैं एग्जाम होने के बाद में टाइपिंग कर लूंगा, अभी से अपना टाइपिंग, ये थोड़ा बहुत तो सबको आता है, 10-15 तो शायद मैं भी कर लूंगा यदि मैं कोशिश करूं तो, लेकिन 10-15 से बात नहीं बनेगी। काफी कैंडिडेट्स कि मुझे थोड़ा बहुत तो आता है, थोड़ा बहुत तो नहीं होगा। 3 महीने का देखिए टाइम चाहिए एक कैंडिडेट को, यदि वो 3 महीने पूरी शिद्दत से वो प्रैक्टिस करता है। 3 महीने के टाइम में काफी कैंडिडेट्स को हमने देखा कि पीछे सीआरपीएफ हो, चाहे बीएसएफ हो या एसएसबी हो, आईटीबीपी हो, वो क्वालिफाई कर गए। तो इन सब चीजों का विशेष ध्यान रखना है। और जो केडीपीएच प्रैक्टिस जो है वो आप इंग्लिश में करें या हिंदी में करें, ज्यादा से ज्यादा इसकी प्रैक्टिस अभी से स्टार्ट करने की कोशिश करें, कि ताकि आपकी एक्यूरेसी जो है वो अच्छी आ सके और आप क्वालिफाई कर सकें। जय